जोन चेयरपर्सन साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। लाइन हाफिज़ शफ़क़त इनाम, जोन चेयरपर्सन लाहौर जोन ई। जैसा कि हम सारे यहाँ पे मौजूद हैं, मेरे साथ डिस्ट्रिक्ट चेयरपर्सन ह्यूमैनिटेरियन जोन GST गार्डियन हम यहाँ पे आज पहुँचे हैं अपने उन लोगों के लिए जो इस वक्त मुश्किल हालात में आए। हम सब मिलके इनके लिए जो हो सके वो करें। जो हम कर रहे हैं वो बहुत कम है। ये आज इनको हमारी ज़रूरत है। आज अगर हम इनके साथ खड़े होंगे तो ये हमारे लिए दुआ भी करेंगे और अल्लाह ताला और तौफीक देंगे कि हम इनका साथ दें। थैंक यू सो मच। ये अब मैं गुजारिश करूँगा नाइट्स लायंस क्लब की रिप्रेजेंटेशन से कि वो इस एक्टिविटी के बारे में कुछ कहना चाहेंगे। कयूम साहब थैंक यू सो मच जी। अब मैं गुजारिश करूँगा जी लाहौर रावेल लायंस क्लब की रिप्रेजेंटेशन से कि वो इस एक्टिविटी के बारे में अस्सलाम वालेकुम। लायन आसिफ महमूद लाहौर रावेल लायंस क्लब प्रेसिडेंट साहब चार्टर्ड प्राइज है। हमारे जोन की तरफ से प्रोग्राम मुनक़द किया गया है यहाँ पे कसूर जंगलपुर और फतेह कलां ये गाँव है और ये बिल्कुल बॉर्डर के पास ही है। जब ये सैलाब आया तो यहाँ पे जितना भी आप देखते हैं दरिया का कटाव देखिए वो तकरीबन 25 दिन मरता हम लोग कह रहे हैं कि ये दरिया ने अपना रुख चेंज किया है। तो यहाँ देखेंगे आपको कॉर्नर पे भी सारी यहाँ पे फसलें थी हल्दी की, तो भी सारी इनकी जानवर भी बह गए हैं, घर वर थे वो भी बह गए हैं। तो लोग यहाँ पे काफ़ी जो है ना वो मुतासर हुए हैं सैलाब से। तो हमारे जोन की तरफ से एहतमाम किया गया कि इन डिज़र्विंग लोगों को कुछ ना कुछ अपने कार खैर में हिस्सा डालें। तो कुछ आगे सर्दियाँ भी आ रही हैं, मच्छर भी काफ़ी है, तो हम लोगों सब दोस्तों ने मिलके तो यहाँ के जो मुकामी लोग थे जो मुतासर हुए थे सैलाब से उनको रज़ाइयाँ बिस्तर और ख़ास कर मच्छरदानियाँ दी हैं ताकि ये आगे जितना भी आ रहा है मौसम वो उसको कम अज़ कम कुछ ना कुछ तो कवर कर सकते हैं इसको। थैंक यू सो मच जी। अब मैं गुजारिश करूँगा लाहौर फ्रेंड्स लायंस क्लब की लीडरशिप से द प्रेसिडेंट वो कुछ शेयर करेंगे हमसे। जी अस्सलाम वालेकुम। हम आज यहाँ पर आए हैं अपने जोन के साथ, अपने डिस्ट्रिक्ट गवर्नर साहब के साथ और सारे क्लब मेरे साथ जो थे उनके साथ। और यहाँ पे हमने विंटर आगे मौसम आ रहा था और सैलाब की वजह से जो तबाहकारियाँ हुई हैं और ये पास के जो गांव थे उनमें हमने लोगों में बिस्तर और मच्छरदानी तकसीम की है। और ये दरिया ने यहाँ पे कटाव मारा और यहाँ पे कहते हैं कि 4-5 गांव जो हैं वो दरिया के अंदर चले गए इस कटाव की वजह से। टोटल की 500 एकड़ ज़मीन जो है वो दरिया अपने साथ ले गया, क्योंकि 25 मुरब्बा बनते हैं। तो हम सारे लोग आए हैं और ये सब की मिल के काविश की वजह से हम यहाँ पे लोगों की मदद करने के लिए आए हैं और अल्लाह ताला देख रहा है और वही इसका अजर दे सकता। कोई किसी ना हम किसी का लेना चाह रहे ना किसी से कुछ, ताकि अल्लाह ही इसका अजर देगा। बेशक जी, ज़बरदस्त। ये मैं गुजारिश करूँगा लाहौर एक्टिव लायंस क्लब की रिप्रेजेंटेशन से कि वो इस एक्टिविटी के बारे में कुछ शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइन मोहम्मद कयूम, लाहौर एक्टिव लायंस क्लब GST जोन ई
आज हम एक्टिविटी करने आए हैं यहाँ पे दरियाए सतलुज के ऊपर, और यहाँ पे रज़ाइयाँ और डिफरेंट जो सर्दियों की चीज़ें हैं वो हम अपने यहाँ पे जो सैलाब ज़दगान जो है उनको हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, लाइनिज़म पाइंदाबाद। थैंक यू सो मच जी। अब मैं गुजारिश करूंगा हमारे डिस्ट्रिक्ट चेयरपर्सन इंटरनेशनल डेज के वो हमसे कुछ शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम शेख असल मकबूल काबली है। मैं लाहौर फ्रेंड्स लायंस क्लब के लिए इस साल सर्विस चेयरपर्सन की ड्यूटी अंजाम दे रहा हूँ। तो आज का ये प्रोजेक्ट लाहौर फ्रेंड्स के सीनियर्स और तमाम मेंबर्स की एक बड़ा सक्सेसफुल एक प्रोजेक्ट रहा है। इस हवाले से हमारे मेंबर्स ने 1 मिलियन इकट्ठा किया, उसमें सब मेंबर्स ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। और ये मैं ख़ास कर जोन चेयरपर्सन जो हमारे क्लब के मेंबर हैं अपने हाफिज शफकत साहब, उनका इनिशिएटिव था फ्लड्स के लिए हम कुछ करें। तो फ्लड्स क्योंकि बढ़ते रहे, फिर पहले हमारा इरादा KPK की तरफ था, फिर हमने स्टार्ट अपने ही पंजाब के ये सतलुज के यहाँ बहुत तबाही हुई है। तो ये पहले भी जोन चेयरपर्सन साहब अपने एक टीम के साथ गवर्नर साहब के साथ यहाँ विज़िट किया है। उन्होंने पहले भी राशन और मुख्तलिफ नीड की उस वक्त के हिसाब से 1 मंथ बिफोर वो आए थे। तो फिर हमारे क्लब में डिस्कस हुआ, तो हमने विंटर के हवाले से ये इनिशिएटिव लिया और इसमें फिर जोन ही के दूसरे क्लब्स में भी पार्टिसिपेट किया। तो एक हैंडसम ये प्रोजेक्ट बना जिसमें एक सारे जोन ही के क्लब्स के नुमाइंदगी शामिल है इसमें, और ख़ासकर लाहौर फ्रेंड्स लायंस क्लब ने भरपूर उसमें हिस्सा लिया। तो मैं सब अपने मेंबर्स का, सीनियर्स का, ख़ासकर ज़ैद मकबूल काबली साहब, उन्होंने काफ़ी इसमें काम किया। इसकी ब्लैंकेट्स की ख़रीदने में, मच्छरदानियों जो लोगों की नीड थी उसको करने के लिए, फिर कन्वेंस का इंतज़ाम करने में उन्होंने बहुत भरपूर उसमें काम किया। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह जी, अल्लाह ताला जज़ात आता फरमाए जी। जोन चेयरपर्सन साहब हमसे कुछ शेयर करना चाह रहे हैं। जी, ये जो एक्टिविटी थी ये हमारे लाहौर एरिए के जो हमारे FPDG हैं वो लीड कर रहे थे और तमाम जोन की तरफ से थी, और इसको विटनेस किया हमारे डिस्ट्रिक्ट गवर्नर डॉक्टर निसार चौधरी साहब ने, और उनके साथ उनके ट्रेजरर चौधरी जुएब साहब भी थे। मैं तमाम अपने जोन के क्लब्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरे कहने के ऊपर इसमें पार्टिसिपेट किया। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया। ये मुझे सारी